तो यार आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ डिस्क ब्रेक से रिलेटेड प्रॉब्लम, जो अक्सर एमटीबीज, फैट बाइक्स या कोई भी और आपके पास नॉर्मल साइकिल है जिसमें डिस्क ब्रेक्स आते हैं, उनमें प्रॉब्लम्स देखी जाती है डिस्क ब्रेक से रिलेटेड। एंड बहुत सारे लोगों ने न्यू साइकिल परचेज करी है, उनमें भी डिस्क ब्रेक से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आती हैं। या कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी होती है कि भाई थोड़ा टाइम हो गया उन्हें यूज़ करते करते, डिस्क ब्रेक आवाज़ कर रहा है, स्क्वीकी वॉइस, चीची की आवाज़ आ रही है डिस्क ब्रेक में से। बहुत ज़्यादा कॉमन इश्यूज़ हैं, तो मैंने सोचा यार इसके ऊपर वीडियो बनानी बहुत ज़्यादा कंपलसरी है ताकि मेरे सब्सक्राइबर या मेरे व्यूअर्स को थोड़ी सी हेल्प मिल जाए। एंड इस वीडियो में मैं कवर करूंगा सारी ही प्रॉब्लम्स मैकेनिकल डिस्क ब्रेक के बारे में। एंड आई एम डैम श्योर कि इस वीडियो को देखने के बाद आपकी सारी ही प्रॉब्लम्स डिस्क ब्रेक से रिलेटेड सॉल्व हो जाएंगी और आपको मिलेगी एक अल्टीमेट वाली ब्रेकिंग इस वीडियो को देखने के बाद, अगर आपने स्टेप्स फॉलो कर लिए तो। एंड ये सारे ही स्टेप्स आप इजीली घर पे ही फॉलो कर सकते हो, आपको कहीं भी बाहर जाने की जरूरत नहीं है और कोई भी महंगे टूल्स की आवश्यकता इस वीडियो के अंदर नहीं पड़ेगी। लेट्स गेट स्टार्ट दिस वीडियो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। वन बाय वन करके मैं सारी ही प्रॉब्लम्स को इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाला हूं। तो फर्स्ट प्रॉब्लम की बात करता हूं, वो है डिस्क ब्रेक की एडजस्टमेंट। आपने न्यू साइकिल परचेज करी है, उसमें ब्रेक्स प्री एडजस्टेड हो सकता है कि नहीं हो और आपको एक अच्छी ब्रेकिंग ना मिल पा रही हो न्यू साइकिल के अंदर भी। तो कुछ लोग बोलते हैं कि साइकिल कंपनीज़ को ही मतलब उसकी रेटिंग करानी शुरू कर देते हैं या बुरा भला बोलने लगते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। हो सकता है कि जिस बंदे ने आपकी साइकिल असेंबल करी हो उसको डिस्क ब्रेक की एडजस्टमेंट ना आती हो, या फिर एक वो छोटा एक कारीगर टाइप का बंदा हो जिसने सिर्फ आपकी साइकिल को असेंबल कर दिया पार्ट्स को, उसको डिस्क ब्रेक एडजस्ट करने नहीं आते हो। तो ये कोई बहुत बड़ा मेजर इशू नहीं है, आपकी साइकिल बिल्कुल ठीक है, बस आपको थोड़ी सी एडजस्टमेंट करनी है और आपकी साइकिल के डिस्क ब्रेक हो जाएंगे बहुत ही ज़्यादा अल्टीमेट लेवल के। मैं बताता हूँ डिस्क ब्रेक की एडजस्टमेंट कैसे आप घर पे ही एडजस्टमेंट कर सकते हो डिस्क ब्रेक की। तो आपको चाहिए होगी 4-5 नंबर की एलन कीज़ अकॉर्डिंग टू योर साइज़। देख लेना आप जाके 5 mm की एलन की बहुत ज़्यादा मस्ट है, 20 से 15 रुपये की मिलेगी किसी भी हार्डवेयर शॉप पे, आप इजीली ला सकते हो और घर पे ही डिस्क ब्रेक को एडजस्ट कर सकते हो। तो मैं बता रहा हूँ, सबसे पहले एक होता है बहुत ही ज़्यादा बेसिक बैरल एडजस्टर बोलते हैं इनको, एक लिवर पे होता है एंड एक कैलिपर के पास होता है। इनको मतलब आप अनस्क्रू करोगे तो ब्रेक टाइट होती जाती हैं और इनको जब आप टाइट करोगे तो ब्रेक ढीली हो जाती है। तो ये एक बहुत कॉमन सा एडजस्टमेंट है जो मैंने बताना ज़रूरी समझा, बट इसका कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता, वो आप नॉर्मल भी कह सकते हो। फिर आता है एक कैलिपर पे एक स्क्रू होता है, आप उसको खोल कर, जब ब्रेक आपकी ज़्यादा ही ढीली हो चुकी है तो आप उसको खोल के तार को खींच के टाइट करके एंड दोबारा से उसे टाइट करके ब्रेक्स को टाइट कर सकते हो। तो ये बहुत छोटी छोटी 2 एडजस्टमेंट थी। इससे भी अगर फ़र्क नहीं पड़ रहा है तो थर्ड एडजस्टमेंट पे आ जाओ, वो है कैलिपर एडजस्टमेंट। जो कैलिपर एडजस्ट, आप अगर कैलिपर प्रॉपर एडजस्ट नहीं होगा तो आप ब्रेक कितनी भी टाइट कर लो, आपकी साइकिल में बाइट और ग्रिप अच्छी नहीं आएगी ब्रेकिंग में। तो अब बात करते हैं मेन कैलिपर की एडजस्टमेंट। तो कैलिपर को मैं बताता हूँ, कैलिपर में 2 होते हैं, कैलिपर एडजस्टिंग स्क्रूज जो बिल्कुल कैलिपर के ऊपर माउंटेड होते हैं, एंड एक होता है कैलिपर के जस्ट पीछे जो आपको पीछे साइड से दिखेगा देखने पे। मैं आपको जैसे कि वीडियो में दिखा रहा हूँ, इस स्क्रू से क्या होता है एक्चुअल में, जो आपका पीछे वाला पैड है वो मूवेबल नहीं होता है। मतलब जो आप लीवर खींचते हो तो एक ही पैड आपका दबता है जाके प्लेट से, जो कि ये वाला पैड होता है, एंड पीछे वाला पैड मूव नहीं करता है। तो उसके लिए पीछे एक स्क्रू होता है, आप जब उसको टाइट करोगे तो आपका डिस्क पैड आगे आगे शिफ्ट होता जाएगा, जिससे क्या होता है कि एट द टाइम जब आप बहुत टाइम तक ब्रेकिंग करते रहते हो तो पीछे वाला पैड घिस जाता है एंड आगे वाला तो ऑब्वियसली लीवर से आगे बढ़ ही जाता है। तो उसको आगे लाने के लिए आप सबसे पहले एक एलन की से, 5 mm की एलन की से उसे थोड़ा सा टाइट कर दोगे तो आप देखोगे कि वो जो पीछे वाला पैड है वो आगे को शिफ्ट होता जा रहा है। और जैसा कि आपने जो कैलिपर के स्क्रूज हैं उनको तो अनस्क्रू कर ही रखा है, तो आप अब कैलिपर की एडजस्टमेंट कर लोगे पीछे के वाले के हिसाब से। तो सबसे पहले अब आपको क्या करना है, आपको सिंपली एक स्पेसर नाम से टूल लेना है। स्पेसर नाम का टूल होता है, एक ऐसी प्लेट टाइप की होती है जो डिस्क में लग जाती है, जिससे कैलिपर बिल्कुल इक्वली एडजस्ट हो जाता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप एक विजिटिंग कार्ड की भी मदद ले सकते हो, जो आपको नॉर्मल दुकान वाले दे देते हैं। ऐसे ही विजिटिंग कार्ड आप पीछे वाले डिस्क पैड पे फंसा के डिस्क पैड को आगे अपने 2 हाथों से हल्के लाइटली पुश करके एंड आप कैलिपर को ढंग से कस देंगे। जैसे जो कैलिपर एडजस्टिंग जो स्क्रू थे उनको दोनों को टाइट कर देंगे एंड पीछे से डिस्क, वो जो आपने जो कार्ड लगाया था उसको रिमूव कर देंगे एंड जो तार जिससे ब्रेक वायर जिससे कनेक्टेड होती है वाले स्क्रू को कस के ढंग से आप कैलिपर को एडजस्ट कर देंगे, ताकि कैलिपर ढंग से डिस्क प्लेट के अलाइन हो जाए, पैरेलल हो जाए। कहने का मतलब ये है कि आपकी जो डिस्क पैड होंगे वो प्लेट के पैरेलल होने चाहिए, तभी एक अच्छी ब्रेकिंग आपको मिल पाएगी। एंड इस फर्स्ट स्टेप को फॉलो करने के बाद ऑलमोस्ट 50% लोगों की ब्रेकिंग बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो अगर इससे भी नहीं अच्छी हो रही है, अब मैं बात करने वाला हूँ सेकंड प्रॉब्लम की अपनी वीडियो के अंदर। सेकंड प्रॉब्लम की मैं बात करूँ तो वो है डिस्क ब्रेक में या तो आपके ग्रीस चला गया, ऑयल चला गया, या आपके डिस्क पैड ही घिस चुके हैं। तो अगर दोनों में से कोई भी एक रीज़न है
तो आपकी ब्रेकिंग अच्छी कभी नहीं हो सकती है, क्योंकि ऑयल जाने के बाद कभी भी डिस्क पैड ग्रिप नहीं बना पाते प्लेट के ऊपर। तो ये एक बहुत ज़्यादा दिक्कत वाली बात होती है कि ऑलमोस्ट अभी आपने हब में कभी तेल डाला या किसी मिस्त्री से आपने सही साइकिल करवाई है, उसने हब वगैरह में तेल डाला तो वो रिस के पैड तक या कैलिपर तक आ चुका है, तो भाई ये बहुत मेजर इशू है। इससे कभी भी आपको एक अच्छी ब्रेकिंग नहीं मिल पाएगी। और या फिर आप मानसून वगैरह में राइड कर रहे हो तो डर्ट वगैरह आपकी डिस्क कैलिपर में चला गया है, तो भी आपको एक बहुत ज़्यादा नॉइज़ सी सुनाई देगी, ची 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 ची। तो वो एक बहुत ज़्यादा नॉइंग सी चीज़ हो जाती है कि भाई मतलब जिसे कहते हैं दिमाग ख़राब करने वाली कि आवाज़ कर रहा है डिस्क, बहुत चीप क्वालिटी लगता है। इस चीज़ को कैसे सॉल्व कर सकते? सबसे पहले आपको कैलिपर खोल लेना है पूरा, जैसे आपने निकाला था पूरा खोल के बाहर निकाल लेना है। कैलिपर के पीछे 2 स्क्रूज होते हैं, 4 या 5 mm की एलन की से खुल जाएंगे, इजीली आपको खोल लेना है। पूरा कैलिपर को खोलोगे तो आपको 2 पैड्स दिखेंगे, डिस्क पैड्स। एंड कैलिपर खुलने के बाद उन पैड्स में आप देख पाओगे कि बहुत ज़्यादा ऑयल लगा हुआ है या डर्ट लगा, कुछ भी लगा हुआ है। तो आप सबसे पहले 300 से 350 ग्रेड के सैंड पेपर पर ईजिली आप उसको पानी के सहारे थोड़ा थोड़ा सैंड कर दो, जिससे क्या होगा, ऊपर की जो लेयर होगी इस पर ऑयल या डर्ट या ग्रीस जो भी लगा होगा वो सारी क्लीन हो जाएगी, और जो पैड का जो ओरिजिनल मटेरियल है वो अंदर से बाहर आ जाएगा। एंड फिर जैसे ही आपने इसको डिसअसेंबल किया था उसी तरह से आप दोबारा से पैड्स लगा के ढंग से कैलिपर को बंद करके एंड दोबारा से एडजस्ट कर देंगे। एंड आई एम डैम श्योर कि अब आपकी जो ब्रेकिंग है, तुम भाई को थैंक यू बोलोगे और भाई का इंस्टाग्राम मांगने लगोगे। तो यार इंस्टाग्राम की बात ध्यान आ गई, तो इंस्टाग्राम पे तुम लोग यार फॉलो नहीं करते, तो इंस्टाग्राम का यहाँ का यूज़र नेम आ गया होगा या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टाग्राम का लिंक है, तो जाओ भाई को फॉलो कर लो। मैं तुम्हारी सारी ही दिक्कतों के रिप्लाई बहुत जल्दी कर देता हूँ। तो ऐसा कोई भी मेरा सब्सक्राइबर नहीं कह सकता कि मैंने उसकी क्वेश्चंस का रिप्लाई ना करा इंस्टाग्राम पे, तो मैं सबके ही रिप्लाई करता हूँ। तो अब बात करते हैं, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो चुकी है। एक और प्रॉब्लम मैंने साथ के साथ, अगर आपको डिस्क पैड चेंज करने का मन है कि भाई मेरा ऑयल चला गया, ज़्यादा घिस गए, तो आप एट द टाइम कैलिपर खोलने के टाइम पे ही न्यू डिस्क पैड ला सकते हो। 40 से 50 रुपये के मार्केट में मिल जाते हैं। अगर अच्छी क्वालिटी को लोगे तो 100 रुपीज़ तक के डिस्क पैड मिलेंगे। तो आप इजीली डिस्क पैड को भी चेंज कर सकते हो। अगर आपको ये सब नहीं करना है तो मैं उन लोगों के लिए कह रहा था ये वाली बात, डिस्क पैड को सैंड करने वाली, जिनके डिस्क पैड ठीक है, बस ऑयल की वजह से थोड़ी सी दिक्कत हो गई है, तो वो लोग थोड़ी सी सैंडिंग करके दोबारा से उसे बहुत टाइम के लिए यूज़ कर सकते हैं। बट जिन लोगों को नए डिस्क पैड लगाने हैं तो वो डिस्क पैड नए भी लगा सकते हैं। लास्ट प्रॉब्लम मैंने इस वीडियो के अंदर डिक्लेयर करना जरूरी समझा, क्योंकि भाई मैं सारी ही प्रॉब्लम्स को कवर कर रहा हूँ इस वीडियो में, चाहे ये वीडियो लंबा भी हो जाए बट मुझे सारी ही प्रॉब्लम्स को कवर करना है। तो मैं बता ही देता हूँ लास्ट प्रॉब्लम, इन 2 प्रॉब्लम्स को ऑलमोस्ट सारे लोग जो MTB पे परफॉर्म करेंगे तो उनकी ब्रेकिंग बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। बट लास्ट भी सुन लो, अगर बहुत ज़्यादा अल्टीमेट ब्रेकिंग नहीं मिल पा रही है तो लास्ट जो मेरे को कभी भी अल्टीमेट ब्रेकिंग नहीं मिल पाई, मैंने ये सारे ही स्टेप्स करके देख लिए, बट स्टिल मुझे एक अच्छी ब्रेकिंग नहीं मिल पाई, क्योंकि मैं एक फैट बाइक चलाता हूँ। फैट बाइक का वेट अराउंड 19 to 20 kgs होता है। तो भाई मैंने सारे ही स्टेप्स करके फॉलो कर लिए, मतलब सारे ही स्टेप्स फॉलो कर लिए, बट स्टिल मुझे एक अच्छी ब्रेकिंग नहीं मिल पाई। तो आपके पास भी फैट बाइक है तो सुन लो कि आपको भी अच्छी ब्रेकिंग नहीं मिल पा रही है और स्किड नहीं मार पा रही है साइकिल, तो भाई बहुत ज़्यादा, मतलब जिसे कहते हैं ना, अगर MTB या फैट बाइक है आपके पास और आपने स्किड नहीं मार पा रहे हो साइकिल पे, तो भाई बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है कि भाई अरे साइकिल है स्किड नहीं लग रही, तो बहुत एक मतलब इन्फीरियर टाइप फील होता है। बट अब तुम्हारा भाई तुम्हारी स्किड मरवाई देगा, चाहे फैट बाइक हो, चाहे कितनी भी भारी बाइक ले रखी हो आपने, आपकी साइकिल स्किड करेगी, एक अच्छी ब्रेकिंग आपको मिलेगी। तो लास्ट प्रॉब्लम जो मुझे पर्सनली लगी थी, बतानी ज़रूरी समझी मैंने। एक्चुअल में क्या होता है कि जैसे कि मैं आपको एक कैलिपर दिखा रहा हूँ, इस कैलिपर में बहुत छोटे छोटे डिस्क पैड्स हैं, यानी जिनका एरिया, सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा कम है। तो भाई ऑलमोस्ट मैंने थोड़ा सा दिमाग लगा कि भाई एक छोटा सस्ता कैलिपर जिसके डिस्क पैड बहुत ज़्यादा छोटे हैं, वो कैसे ही एक प्लेट को होल्ड कर लेगा, कैसे ही एक अच्छी ब्रेकिंग आपको प्रोवाइड कर लेगा, क्योंकि इसका सरफेस एरिया ही इतना कम है, तो उस पर ऑलरेडी बाइट अच्छी नहीं मिलेगी। तो मैंने क्या करा कि मैंने सोचा कि मार्केट में एक बार सर्च करके देखते हैं कि अच्छा कैलिपर क्वालिटी आती है। तो मैंने ऐसी नॉर्मल जस्ट सर्च करा एंड मुझे 250 से 300 रुपये के अंदर एक अच्छा चौड़े डिस्क पैड वाला कैलिपर मिल गया। ऑलमोस्ट ये मतलब ये कोई ब्रांडेड तो नहीं है, बट स्टिल ये एक अच्छी क्वालिटी का लगा मुझे, ठीक ठाक है, बट फिट एंड फिनिश तो इतनी अच्छी नहीं है। बट जब मैंने इसको ढंग से एडजस्ट करके जब मैंने ब्रेक्स अप्लाई करे, द रिज़ल्ट वॉज नेक्स्ट लेवल। मतलब जो कैलिपर रिप्लेस करने के बाद जो रिजल्ट्स आए वो बहुत ज़्यादा अल्टीमेट थे। फिर मैंने बाद में जब इसके बारे में रिसर्च करी तो मुझे पता लगा कि डिस्क पैड्स जो कैलिपर्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा, जो साइकिल्स मिलती है 10 से 15 हज़ार की या 20 हज़ार तक की, इनमें जो अगर जब तक आपने कोई एक ब्रांडेड साइकिल नहीं लिया तो इनमें जो कैलिपर्स आते हैं बहुत ज़्यादा लो क्वालिटी के आते हैं, यानी 100 से 150 रुपये का होलसेल रेट में आपको मिल जाएगा कैलिपर, या से उससे भी सस्ता मिल सकता है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि उनकी क्वालिटी आपको क्या ही मिलेगी। अगर जब तक आप एक ब्रांड ले रहे हो, ब्रांड में कैलिपर्स अच्छे आते हैं, जैक 7 आते हैं, टेक्टो है तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, और भी बहुत सारे आते हैं, पता नहीं कौन से अलग अलग ब्रांड्स आते हैं, अच्छे अच्छे कैलिपर्स बनाते हैं। बट स्टिल जो मेरे में लगा है, बॉलेट करके कंपनी थी, बहुत ज़्यादा बेकार कैलिपर था। तो मैंने सिंपली
इस प्रॉब्लम को बता दिया। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपकी सारी डिस्क ब्रेक की प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी होंगी, जहाँ तक मुझे लगता है। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आ गया हो, भाई मेरी मेहनत पे थोड़ा सा भी मतलब मज़ा आ गया हो, या तो फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई हो, तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि मैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ और बहुत ही ज़्यादा बिल्कुल अलग हटके वीडियोज़ लाता रहता हूँ। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड बेल आइकन को भी दबा दो, ताकि मेरी वीडियोज़ आपको मिले बहुत ही जल्दी। एंड टिल देन यार, कीप पेडलिंग, स्टे फिट, टेक केयर, बाय बाय।